ही सरकार जेवढे निर्णय घेत आलेली आहे किंवा घेत आहे या मागसलेल्या समाजाच्या विरुद्ध निर्णय घेत आहे त्याचा एक हिस्सा म्हणून काल दोन हजार चौदा साली जी काँग्रेस राष्ट्रवादी काँग्रेसची सरकार असताना मागसलेल्यापणाच्या आधारावर पाच टक्के आरक्षण मुस्लिम समाजातील मागसलेल्या विविध समाजाला जो आरक्षण देण्याचा निर्णय झाला होता त्या निर्णयाला रद्द करण्याचा पाप या भारतीय जनता पक्षाची सरकारने काल केलेला आहे त्याची आम्ही निंदा करतोय त्याचा आम्ही विरोध करतोय आणि जेव्हा दोन हजार चौदा साली आम्ही निर्णय हा घेतला होता त्यावेळी हा प्रकरण न्यायालयामध्ये सुद्धा गेला होता त्यावेळी न्यायालयाने अंतरिम आदेश सुद्धा दिला होता की पाच टक्के आरक्षण जो शैक्षणिक क्षेत्रामध्ये देण्यात आलेला आहे त्या शासनाने सुरू ठेवावं आणि पुढच्या जे शासकीय नोकरीमध्ये पाच टक्के आरक्षण देण्यात आलेलं आहे तो निर्णयावर पुढच्या काळात निर्णय होईल पण दुर्दैवाने दोन हजार चौदामध्ये भारतीय जनता पक्षाची सरकार आल्यानंतर कोर्टाच्या आदेशाची सुद्धा अंमलबजावणी झाली नाही अनेक वेळा आम्ही सर्वांनी अधिवेशनामध्ये मुंबईचे अधिवेशन असो नागपूरचे अधिवेशन असो शासनाशी आम्ही मागणीसुद्धा केली होती वारंवार त्यांनी सरकारने आश्वासन देऊन सुद्धा तो आरक्षण सुरू केला नाही आणि काल त्या ज्या दोन हजार चौदामध्ये अध्यादेश काढण्यात आला होता ज्या निर्णयाच्या आधारावर तो निर्णय सुद्धा रद्द करण्याचा त्यांनी केले निर्णय रद्द करण्याचा पाप केलेला आहे त्याचा आम्ही विरोध करतोय आणि त्याची आम्ही निंदा करतोय रुपांतर नाही म्हणून हा कायदा होऊ शकला नाही असं सांगितलं कायद्याच्या रूप कुठलाही अध्यादेश मंत्रिमंडळाचा पहिला निर्णय होत असतो निर्णय झाल्यानंतर अध्यादेश निघत असतो आणि अध्यादेश निघाल्यानंतर जो पुढच्या अधिवेशन असतो त्या अधिवेशनामध्ये कायद्यात रुपांतरण करण्याची ही परंपरा आहे जेव्हा हा अध्यादेश काढण्यात आला होता त्याच्यानंतरच महाराष्ट्रामध्ये सत्ता परिवर्तन झाली भारतीय जनता पक्षाची सरकार आली नागपूरच्या अधिवेशन होता त्या अधिवेशनामध्ये मी स्वतः हा मुद्दा उचलला होता आणि त्यावेळच्या मुख्यमंत्री महोदयांनी आश्वासन दिलेला होता तो रेकॉर्डवर हो आहे की आम्ही तपासणी करून त्वरित तो निर्णय लागू करू आणि अध्यादेश नियमामध्ये कायद्यामध्ये त्याच्या ते, हे करू आपण नाही त्या दोन हजार चौदा साली जेव्हा हायकोर्टाने निर्णय दिला अंतरिम आदेश दिला की शैक्षणिक क्षेत्रामध्ये हा सुरू ठेवावा तर शैक्षणिक क्षेत्रामध्ये ते वर्ष तो लागू झाला होता दोन हजार चौदा साली चौदा पंधरा साली हां आरक्षणचा लाभ मिळण्याची सुरुवात झाली होती दोन हजार चौदा पंधरामध्ये शैक्षणिक क्षेत्रामध्ये तो शैक्षणिक वर्ष जो होता त्या वर्षामध्ये मिळाला त्याच्यानंतर सुरू झाला होता परंतु भारतीय जनता पक्षाची सरकारनी त्याला सहा महिन्याची मुदत असती कुठल्याही अध्यादेशाला अध्यादेश सहा महिन्यामध्ये जर कायद्यामध्ये रुपांतरित केली नाही तर दुसरा अध्यादेश काढला पाहिजे किंवा कायद्यामध्ये रुपांतर केला पाहिजे ते रूपांतरण केल्या नसल्यामुळे तो बाद झाला तो हा मानसिकता दिसतोय की मी पहिलेच सांगितलंय की ही सरकार अल्पसंख्यक विरोधी सरकार आहे आणि हा ही सरकार जेवढे निर्णय घेत आहे अल्पसंख्याकाला बाजूला ठेवण्याचं काम करतोय त्याच्या उदाहरण आहे की जे स्कॉलरशिप अल्पसंख्यक समाजाला देण्यात येते त्याची मागणी नव्वद कोटीची आहे दोन हजार तेवीस बघा दोन हजार चोवीस बघा दोन हजार पंचवीस बघा आधी या वर्षाच्या सव्वीस नव्वद हजारची ची मागणी असून सुद्धा फक्त वीस कोटी रुपये रिलीज करण्यात आलेला आहे अल्पसंख्यक विभागामध्ये भ्रष्टाचारचा डोंगर उभा झालेला आहे सत्तर ते पंच्याहत्तर शाळांना अल्पसंख्यक दर्जा देण्याचा पाच पाच दहा दहा लाख रुपये घेऊन अल्पसंख्यक विभागामध्ये ते दर्जा देण्याचं काम आणि पाप सुरू आहे तर अशी प्रकारची सरकार ज्या सरकारची अधिकाऱ्यावर वचक आहे आणि ज्या सरकारचा कालात भ्रष्टाचारचा बोलबाला झालेला आहे अशी सरकारबद्दल काय अपेक्षा ठेवायचं हा प्रश्न निर्माण झालेला आहे आणि भारतीय जनता पार्टीची सरकार या राज्यामध्ये दंगा घडवण्याचा प्रयत्न भारतीय जनता पक्षाचे नेते आणि त्यांच्या सोबत असलेले जे संगठन आहेत ते संगठन हे जाती जाती मध्ये तणा निर्माण करून या राज्यात मध्ये दंगली घडवण्याचा प्रयत्न करत आहे असं दिसून येत आहे हिंदी में जानना चाहिए जिस तरह से सरकार ने दूसरे संरक्षण जो भाई 5% का किया है क्या देखिए 2014 में कांग्रेस राष्ट्रवादी की सरकार के समय पिछड़े वर्ग के अंदर जितने भी पिछड़ेपन की बुनियाद पर मुस्लिम समाज के विविध जातियों को पांच परसेंट आरक्षण शासकीय नौकरी और एजुकेशन में देने का निर्णय किया गया था उसका अध्यादेश भी जारी कर दिया गया था कुछ लोग अदालत में गए थे कोर्ट में गए थे कोर्ट में भी उसकी सुनवाई हुई थी कोर्ट ने साफ कहा था कि मुस्लिम समाज में बहुत सारे वर्ग ऐसे हैं जो पिछड़े हैं उनको मुख्य धारा में लाने के लिए अंतरिम आदेश मुंबई हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने दिया था कि शिक्षा क्षेत्र में आरक्षण चालू रखा जाए लेकिन 2014 में सरकार के बदलने के बाद और एक साल तक वो चालू भी रहा लेकिन सरकार बदलने के बाद 2014 में जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार महाराष्ट्र में आई तो कांग्रेस के सरकार के कार्यकाल में जो निर्णय लेके अध्यादेश जारी किया गया था उसको कायदे में रूपांतरण जो करना था सरकार ने नहीं किया और अध्यादेश को लेप्स होने दिया और तब से वो इसी तरह से चलते रहा हम लोगों ने बार बार अधिवेशनों में मांगनी की है मांग की और हमेशा उस मांग में यही आश्वासन मिला कि हम उस पर विचार करके और चालू करेंगे लेकिन सरकार की मानसिकता अल्पसंख्यक विरोधी है मुस्लिम विरोधी है उसी नाते ये कल इन्होंने ये निर्णय लिया है जिसकी हम निंदा करते हैं और जो उसका विरोध करते हैं स्कॉलरशिप के बारे में आपने बताया कि मांग की अल्पसंख्यक विकास विभाग महाराष्ट्र में भ्रष्टाचार का बोलबाला उस विभाग में हुआ है। जितनी भी योजनाएं कांग्रेस राष्ट्रवादी कांग्रेस की सरकार के समय 2008 से लेके 2014 तक अल्पसंख्यक समाज को मुख्य धारा में लाने के लिए उनको उत्थान के लिए जो अलग अलग योजनाएं शुरू की गई थी सारी की सारी योजनाएं ठप कर दी गई है और यहां तक कि जो शिक्षा के क्षेत्र में गरीब बच्चों को अल्पसंख्यक समाज के बच्चों को शिक्षा देने के लिए जो स्कॉलरशिप शुरू की गई थी उसमें भी कटौती की जा रही है वो स्कॉलरशिप भी रोक दी गई है इसी साल 90 करोड़ की 90 करोड़ की स्कॉलरशिप की का डिमांड है जरूरत है लेकिन सरकार ने सिर्फ बीस करोड़ रुपया दिया है अल्पसंख्यक समाज का मतलब कोई मुस्लिम समाज नहीं होता उसमें जैन समाज भी है उसमें नौबत समाज भी है उसमें क्रिश्चियन है सिख है पारसी है सभी समाज है। और सभी समाज ये पिछड़े वर्ग के समाज आते हैं और ऐसे समाजों के लिए सच्चर कमेटी की सिफारिश की आधार पर कांग्रेस की सरकार ने पूरे देश में अल्पसंख्यक विकास विभाग बनाया था ताकि उस विभाग के जरिए अल्पसंख्यक वर्ग को अल्पसंख्यक समाज के विभिन्न वर्ग को अलग अलग योजनाओं के माध्यम से उनको मुख्य धारा में लाया जाए और कांग्रेस की सरकार ने हम लोगों ने 2008 से 14 तक महाराष्ट्र में बहुत सारे निर्णय लिए थे और उन निर्णय को भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने उन योजनाओं को पूरी तरह से रोक के रखा है जिस तरह से एजुकेशन इंस्टीट्यूट को पचहत्तरिटी का दर्जा दिया गया और ये सवाल उठाया गया बिल्कुल बिल्कुल जिस दिन, दिन, दिन राज्य के पूर्व उप मुख्यमंत्री अजीत दादा पवार जी के साथ जिस दिन हादसा होता है सवेरे सवेरे उसी दिन दोपहर को निवेदन लिया जाता है अल्पसंख्यक का दर्जा देने के लिए स्कूल को उस दिन से प्रोसेस शुरू किया जाता है सत्तर से पचहत्तर स्कूलों को स्कूलों को मान्यता दी जाती है माइनॉरिटी का स्टेटस दिया जाता है अल्पसंख्यक दर्जा का सर्टिफिकेट उनको इश्यू किया जाता है और मेरे पास जो शिकायतें आई हैं कि पांच से दस लाख रुपया लेकर एक एक स्कूलों को अल्पसंख्यक का दर्जा बड़े बड़े घरानों के स्कूलों को देने का काम महाराष्ट्र के अल्पसंख्यक विकास विभाग ने किया है इसकी पूरी जांच जड़ से होनी चाहिए और इसकी सीआईडी और एसआईटी के मार्फत जांच होनी चाहिए और जितने भी अधिकारी हैं उनके ऊपर तुरंत कड़ी कार्रवाई की जानी चाहिए और उनके ऊपर एफ दर्ज करके उनको अरेस्ट करके निलंबन करना चाहिए ये हम सबकी मांग है सरकार के बारे में सरकार के बारे में आपने कहा कि मुस्लिम विरोधी सरकार है माइनॉरिटी विरोधी सरकार है आजकल इस तरह की राजनीति हो रही है कभी औरंगजेब का नाम आता है कभी अफजल खान का नाम आता है कभी टीपू सुल्तान का नाम आ रहा है छत्रपति शिवाजी महाराज को लेकर बातें कही जब क्या कहेंगे देखिए बीजेपी की सरकार के पास कोई योजना नहीं है विकास के मुद्दे पर वो बात नहीं करते हैं वो कभी हिंदुस्तान हिंदू मुस्लिम की बात करते हैं कभी लौ जिहाद लैंड जिहाद की बात करते हैं उनके नेता कभी बांग्लादेशी के नाम पर बात करते हैं उनके लोग आ, कभी टीपू सुल्तान के नाम पर बहस करवाना चाहते हैं कभी आ, मुस्लिम आरक्षण रद्द करके आ, तो कुल मिलाकर इस तरह से हिंदू और मुसलमानों में बड़ी खाई पाटकर मैं तो ये देख रहा हूं कि जिस तरह का वातावरण जिस तरह की खबरें आ रही हैं पूरे महाराष्ट्र से ये सरकार जानबूझकर दंगा करवाना चाहती है यह सरकार की जिम्मेदारी है मैं तो महाराष्ट्र के राज्यपाल से कहूंगा महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री से कहूंगा कि महाराष्ट्र बहुत छत्रपति शाहू शिवाजी महाराज शाहू महाराज अंबेडकर और फुले का यह विचारधारा का महाराष्ट्र है इस महाराष्ट्र को बचाने का, का काम करिए इस महाराष्ट्र को बिखेरने का काम ना करें इस महाराष्ट्र को कमजोर करने का काम भारतीय जनता पार्टी के नेता ना करें, सरकार ना होने दे उसके ऊपर ध्यान देना जरूरी है मोहन भागवत का बयान आया आ, मुस्लिमों को लेके जो हिंदुस्तान में मुस्लिम है वो हिंदू है और उनकी घर वापसी होना चाहिए इस तरह से मोहन भागवत का भी बयान देखिये जब भी देश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार के खिलाफ अगर नाकामी सामने आती है उनके खिलाफ मुद्दे अगर कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी जी इस देश में लाते हैं पब्लिक डोमेन में लाते हैं देश को बचाने की लड़ाई लड़ने की बात लड़ाई लड़ने का काम करते हैं तब इस तरह से कभी आरएसएस प्रमुख कोई इस तरह का मुद्दा लाते हैं कहीं भारतीय जनता पार्टी के नेता इस तरह का मुद्दा लाते हैं और उस जो मूल मुद्दा है इस देश का देश की बेरोजगारी का देश की आर्थिक नीति का देश में हो रहे भ्रष्टाचार का देश में लिए जा रहे गलत फैसलों का सीमा की सुरक्षा का जब ये मुद्दा कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी जी इस देश में लाते हैं लोकसभा में उठाते हैं तो उनको बोलने दिया नहीं बोलने नहीं दिया जाता सोशल मीडिया के माध्यम से जब इस चीज को चर्चा में लोगों के सामने लाया जाता है तब हिंदू और मुसलमान की बात कभी आरएसएस के नेता करते हैं कभी भारतीय जनता पार्टी के लोग करके इन मूल मुद्दों को दबाने की कोशिश करते हैं एक आखिरी सवाल यूएस जो है यूएस कांग्रेसिडा में एक बयान दिया जो मुस्लिम है उनकी एक जानवर से तुलना की कि वो जानवर को आप प्रेफर कर लेंगे लेकिन मुस्लिम को नहीं करेंगे उसको लेकर काफी विवाद है। देखिए ऐसे ऐसे लोगों के बयान पर ध्यान नहीं देना चाहिए सस्ती लोकप्रियता पाने के लिए पूरी दुनिया में इस तरह की बातें अनर्गल बातें लोग करते रहते हैं ऐसे लोगों की बातों पर बिल्कुल ध्यान नहीं देना चाहिए नहीं तो भ्रष्टाचार अड्डा है अल्पसंख्यक विकास विभाग ज्यादा दिवसी उपमुख्यमंत्री अजित दादा पवारच्या दुर् प्लेन दुर्घटना झाली सकाळी सकाळी त्याच दिवशी दुपारीपासून अल्पसंख्यक विकास विभागाच्या माध्यमातून वेगवेगळ्या मोठे घराण्यांच्या शाळांचा अल्पसंख्यक दर्जा देण्याचा निवेदन स्वीकारण्याचा काम सुरू झाला और सत्तर ते पंच्याहत्तर शाळांना अल्पसंख्यक दर्जाचा सर्टिफिकेट दोन दिवस पूर्वी वितरित करण्यात आलेला आहे याच्यामध्ये खूप मोठा भ्रष्टाचार झालेला आहे आणि माझ्याकडे तर माहिती अशी आहे की अल्पसंख्यक विकास विभागामध्ये मोठे मोठे घराण्याचे शाळाचे जे मालक आहे ते लोक अल्पसंख्यक समाजाचा हक्क मारून स्वतःचा भला करण्यासाठी पाच ते दहा दहा लाख रुपये देऊन ते अल्पसंख्यक विकास अल्पसंख्यक चा दर्जा शाळांचा घेण्याचं काम करत आहेत जेणेकरून जे आर टी ई आरटीई ही देशामध्ये काँग्रेस सरकारनी मनमोहन सिंगजीची सरकारनी पंचवीस टक्के गोर गरीब लोकांना प्रत्येक शाळेमध्ये मोफत ऍडमिशन देण्याचा जो तरतूद केलेला आहे तर ती तरतूदशी सुटकारा पाण्यासाठी हा अल्पसंख्यक दर्जा शाळांना घेण्याचं काम हे मोठे मोठे घराण्याचे शाळा करत आहे आणि ह्याची चौकशी झाली पाहिजे असे प्रकारचे जेवढे सर्टिफिकेट जेवढे दर्जा प्राप्त शाळांना सर्टिफिकेट देण्यात आला असेल ते सर्व रद्द झाला पाहिजे भारत तो सरकार ने ये लास्ट जो रिजोल्यूशन का मार्टी बिल के उसका जो प्रोसेस ऑफ से रद्द कर दिया तो इस मामले में पाठक करी के हमारे साथ कांग्रेस तो के सीनियर लीडर और पूर्व मंत्री नसीम खान जिन्होंने इस प्रस्ताव को लेकर पांच परसेंट रिजोल्यूशन की बात कही थी वो हमारे साथ है कल जिस तरीके से डेट नाइन तो में भारत सरकार ने जो तो ऐसी डिस्ट्रिक्ट